बच्चे को कफ और फ्लू, डॉक्टर के पास भागने से पहले ये सिंपल होम रेमेडीज़ ट्राई करें। दूध में हल्दी मिलाकर पिलाएं, गर्म पानी के सिप दें और माँ का बहुत सारा प्यार और रेस्ट। ये सिर्फ नुस्खा नहीं, एक माँ का एक्सपीरियंस है। फॉलो फॉर मोर सिंपल होम रेमेडीज़।